लोगों को बताऊंगा कि जब इंजन में से टक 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 की आवाज़ आए या आवाज़ आए तो आप लोगों को क्या करना है। जैसा कि मैंने आप लोगों को दिखाया कि टैपिट एडजस्टर है और एक टैपिट नट है। इसको हम लोग टैपिट नट बोलते हैं और जो इसको कसने का काम हम लोग करेंगे, कहने का मतलब है इसको टाइट हम लोग करेंगे, इस नट को टाइट करेंगे। ये इंजन के जस्ट वाल्व के ऊपर आता है तो हम लोगों को जस्ट इसको ही टाइट करना है। ये लूज़ होने की वजह से इंजन में खट खट की आवाज़, टक टक की आवाज़, ऐसी आवाज़ें आने लग जाती हैं। तो 9 नंबर की चाबी लें, आप लोगों को 9 नंबर की चाबी लेना है और ये टैपिट एडजस्टर है या टैपिट पुलर भी बोलते हैं इसको। तो इसकी सहायता से आप लोग जो है इस नट को कस सकते हैं, इस नट को टाइट कर सकते हैं। तो ऐसे ऊपर लगाएं इसके, जब चाबी पहले लगाएं उसके बाद में टैपिट पुलर या टैपिट एडजस्टर को इसके ऊपर एडजस्ट करें और उसके बाद में इस नट को आप लोगों को टाइट करना है। देखिए जो लेफ़्ट हिस्सा, लेफ़्ट जो भाग है उस वाले भाग में ये जो है वो टाइट हो रहा है नट। तो ये बजाज पल्सर 150 सीसी है जिसमें आप लोगों को 9 नंबर की चाबी जो है वो टैपिट एडजस्टर और टैपिट नट पर लगानी है। तो इस जब ये टाइट हो जाए पूरा तो अब इस पर आप लोग जो है वो कैप लगा दें और इसको सावधानी से ढक दें। अब आप लोगों के इंजन में आवाज़ नहीं आएगी। तो ये है टैपिट नट को कैसे कसे जब इंजन में आवाज़ आए। धन्यवाद।